5:15 बजे के करीब एक कॉल आती है अड़ी कसाब से कि कोई एक ट्रैक्टर एक्सीडेंट हुआ है जिसमें 4 लोग इंजर्ड हुए हैं। तो हमने उसी वक्त अपनी एम्बुलेंस को रश करवाया और इंजर्ड को हॉस्पिटल पहुंचाया, जिनमें एक इफ्ताज अहमद है, उनको ऑलरेडी सर्वाइकल स्पाइन की इंजरी हुई थी, तो उनका ऑपरेट हुआ है। उनका जो ऑपरेशन है उसको मद्देनज़र रखते हुए उनको सीटी स्कैन के लिए रजौरी जीएमसी रजौरी में रेफ़र किया है। दूसरा एक दानिश है, 13 साल का बच्चा है, जिसको हेड इंजरी है और ये राइट बाजू में उसको फ्रैक्चर है। वो हमने यहाँ पे ऑर्थोपेडिशियन हमारे पास हैं, सर्जन साहब हमारे पास हैं, हमने यहीं रखा है। वो उसका इलाज, बाकी तीनों का इलाज यहीं चलेगा। कुल टोटल मिला के 4 लोग थे ये।